हम एसी बनाने वाले हैं। आज आपको एक छोटा सा प्यारा सा एसी बना के दिखाएंगे, जिसमें हमें कुछ कॉपर्स के पाइप्स की ज़रूरत है, मोटर की ज़रूरत है और इसकी एक किट चाहिए और कुछ ऐसे बॉक्स चाहिए जिसको हम काट के बनाएंगे। तो फिर आपको दिखाते हैं कि बड़ा वीआईपी चौकस से एसी बनाने वाले हैं। तो अभी चलें वीडियो को शुरू करते हैं, बनाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। चलो जी, मेरे हाथ में स्टार्ट करते हैं।